हेलो दोस्तों, मैं राजेश वर्मा। आप देख रहे हैं रिया सर्विस यूट्यूब चैनल। दोस्तों, फ्रिज आवाज क्यों करती है? कई बार फ्रिज की वाइब्रेशन की जो साउंड है, कंप्रेसर की आवाज है, वो कुछ ज्यादा आने लगती है। तो बिल्कुल छोटा सा और सिंपल से कई बार प्रॉब्लम्स होती है, जिससे हम फ्रिज की आवाज को थोड़ा कम कर सकते हैं। तो यहाँ पर प्रॉब्लम को समझते हैं कि हम फ्रिज को जिस जगह पे रखे हैं वहां पर इसकी जो चारों पैर है उसमें से 3 पैर बिल्कुल जमीन से टिकी हुई है, लेकिन यहाँ पर एक पैर जो है जमीन से नहीं टिकी है, थोड़ी सी जमीन से ऊपर है। और जब कंप्रेसर चलती है तो कंप्रेसर की वाइब्रेशन के कारण यहाँ पर जो आने वाली साउंड है वो थोड़ा सा बढ़ जाता है। तो दोस्तों, उसको सिंपल तरीके से हम इसकी आवाज को थोड़ा कम कर सकते हैं। तो बिल्कुल किसी एक कपड़े की फोल्ड कर लेंगे या कोई रबड़ या कागज की पैकिंग हम यहाँ पैर के नीचे इस तरह से लगा देते हैं। तो तीनों पैर के साथ यहाँ पे जो चौथी पैर है वो भी इस पेपर के सहारे से जमीन पे बिल्कुल बराबर टिक जाती है, जिससे ये जो फ्रिज यहाँ पर रखी है इसकी बैलेंस बराबर बन जाता है। तो फ्रिज की जब कंप्रेसर वाइब्रेशन करती है तो उसकी साउंड जो है बिल्कुल थोड़ा सा कम हो रहा है। दोस्तों, इस तरह से हम फ्रिज में आने वाली जो साउंड है उसको थोड़ा कम कर सकते हैं। मेरी वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिएगा और अपनों के साथ शेयर कीजिएगा। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में।